हेलो दोस्तों, आज मैं आपको एरोप्लेन से जुड़े कुछ ऐसे दिलचस्प फैक्ट्स बताऊंगा। चलिए शुरू करते हैं। फैक्ट 1, एरोप्लेन की खिड़कियां हमेशा गोल होती हैं ताकि एयर प्रेशर के कारण वो ब्रेक ना हो। फैक्ट 2, पायलट और को पायलट को अलग अलग खाना खिलाया जाता है। फैक्ट 3, प्लेन की मैक्सिमम सेफ्टी वाली सीट मिडिल बैक सेक्शन में होती है ताकि आपकी मां छूने से बच जाए। फैक्ट 4, फ्लाइट टेक ऑफ और लैंडिंग के टाइम कैबिन लाइट्स डिम की जाती हैं ताकि अंधेरे में तुम किसी की ले सको। फैक्ट 5, प्लेन का ब्लैक बॉक्स असल में काला नहीं होता, काला तो सिर्फ तुम्हारा केला है। अगर आपको ये एयरप्लेन फैक्ट्स पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली इसी ही एक और वीडियो में।